question, I would like to request Sanjay to please stand up and wave to students, and they have been waiting for you for years. Please stand up. Wave that. Sanjay, you have been missing, you have missed something very precious. We cannot repeat now and leave it, but we'll send you the copy and we'll call you again. What you have missed. Sanjay has come here on my request to share his experience and views, first time in Muslim voice, and about his sense, aesthetic sense of cinema, which is deeply acknowledged all over the world. And even I also learned from him many things, and I admire his cinema. I make my own cinema. But I must say that you see, cinema is a democratic art. If you had a Raj Kapoor, you have a Vishantaram, you have a Bimal Roy, you have a Mehboob Khan. So there are various, it's a democratic art, and all directors have their painting. But I would say when you say all directors have their own painting, Sanjay Leela Bhansali has a special painting in his cinema. And one part which you have missed is to lift the lamp, you're late. But the second part, that's when we have to perform that. I have to give one trophy to you, so you have to come on the stage and take a photo call with me, with Vidya, and Sukhinder. Please, Sanjay Leela Bhansali. Sanjay has to speak a lot because he's going to take a master class on his film Ram Leela, which you saw yesterday. So naturally he needs a little break. If suddenly he's taken back, he'll get over it. So after this, we will have one small, say, item. Not item, rather a lesson. Item कि आजकल आइटम का मतलब चेंज हो चुका है ये हमारी स्कूल और कॉलेज की लैंग्वेज थी जो बाद में बदल गई सो वन परफॉर्मेंस बाय सुखविंदर यू सी आफ्टर दिस सुखविंदर आई नो फॉर लास्ट 20 इयर्स एंड वी हैव ग्रोन विद म्यूजिक टुगेदर एंड आई मस्ट से दिस सुखविंदर बिग कंट्रीब्यूशन इन दाल इन कंपोजिंग द म्यूजिक विद रहमान Rahman being South Indian, and we three people being Punjabi, myself, Anand Bakshi, and Sukhinder, we pounced on him that we want Punjabi music, we want Punjabis, we are Punjabis, and you can see the result of Taal. Finally, I would say Sukhinder's contribution has been great, including a song called Jago. Sukhinder's contribution is great from there. So, Mr. Sukhinder, the naughtiest guy, the naughtiest singer ever I have seen. क्योंकि ये इसका नाम मैंने रलता जोड़ी रखा हुआ है ये इसकी छोटी सी कहानी बताता हूँ कि हमारे जो ताल में जो गाना था आग लगे लग जाए तो थोड़ा सा ट्यून उसने रहमान जी ने बना के रखी थी और कह लेंगे सिग्नल कहाँ है वो आने वाला था बॉम्बे से अरे जी पहुँच तो गया है अब 10 बज गए रात को शूटिंग रिकॉर्डिंग होती थी 10 बज गए 11 बज गए 12 बज गए 1 बज गया हम लोग वेट कर रहे हैं बंदा ही नहीं आया और आके पता लगा इसका जो बॉय है उन्हें पता कहता जी बाहर आइए सुनते बुलाया कहता है भाजी आज मैं ना गाँव से चल रहा है मैं बोला 4 घंटे से वेट कर रहा हूँ थोड़ा कहता जी मैंने एक बॉटल पी ली है दारू मैं बोला तूने पी लिया तो यही तो मौका है घुस जा स्टूडियो में कहना निशी हो रहे मान मारेगा मुझे मैं तो अंदर मैं एक बॉटल बन के अंदर चला रहा हूँ मैं बोला अंदर चला गया और ये चुपके से पीछे से घुस के सीधा सिंगिंग रूम में चला गया जो रहमान को मालूम ही नहीं पड़ा रहमान अपने कंप्यूटर में बैठा था और उसने उसका म्यूजिक शुरू किया और उसने गाना गाना कौन सा शुरू किया ओए आग लगे लग जाए और आग लगे लग और जो इसने गाना शुरू किया इसने ट्यूनिंग चेंज कर दी रहमान के अंदर रहमान मैंने बोला रहमान किस चेंज किस क्यों
I said, no, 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 it's working, it's working. It's beautiful. Let him see. So you see, this is how Sukhinder is. Sukhinder, please come here. And now, but Sukhinder has a huge knowledge, a deep knowledge of classical music too. When he talks about the classical ragas and really folk songs, you can see that there's a deep artistic study and artistic temperament in his singing, in his music. He composes music for my film Black and White also. So I would like to request Sukhinder, please take over the mic without taking time. Come. आप सबको मेरा नमस्कार, आदाब, इज्जत, श्री अकाल। सुभाष जी, अभी एक मैजिक हुआ है, 10 मिनट पहले जब विद्या जी आप एंड वी हैव अ ग्रेट पर्सनालिटी हमारे सामने है, मौजूद थे एंड एक सेवक भी था वहाँ पे स्टेज पे, जब वो लाइट ऑफ जलाते हैं, व्हाटएवर लाइट को जलाया तो नहीं जाता, वो ऑलरेडी जली होती है, एनीवे बट मेक सेंस। उस वक्त हम लोग पीछे बैठे थे ग्रीन रूम में, तो सी शार्प नोट, जिसे हिंदी में काली एक कहते हैं, सी शार्प नोट इज द नोट ऑफ टुडे आई एम परफॉर्मिंग, इज अ बेसिक नोट ऑफ म्यूजिक ऑल्सो सी एंड सी शार्प। तो मैंने पंडित प्रदीप जी को बोला कि आप उसे मोबाइल पे कॉन्स्टेंटली बजाते रहिए, कि मैं उसके औरा से टूटना नहीं चाहता। इवन दो व्हेन विद्या जी एंटर आल्सो आई वाज लिस्टिंग दैट, यू रिमेम्बर समथिंग वाज गोइंग ऑन। अब मुझे लगा कि जब स्टेज पे इनॉग्रेशन के लिए मैं जाऊंगा तो वो जो 4 मिनट का गैप होगा मैं उससे बिछड़ जाऊंगा। और हुआ क्या, जब मैं स्टेज पे आया तो उन्होंने एक म्यूजिक बनाया हुआ था तानपुरे का, जो चलाना शुरू किया वो भी सी शार्प ही था। तो बेसिकली ये जो कनेक्टिविटी है, ये जो चाहत होती, जहां चाहत वहां रहा, ये कनेक्टिविटी जो शिद्दत थी, जो एक मेरे अंदर से मेरे मन के अंदर की पुकार थी कि काश कि ये रिश्ता ना टूटे, ये कनेक्टिविटी ना टूटे, ये कंसिस्टेंसी लेवल जो है ये नाम दिखा जाए, वो एक ईश्वरीय रूप जो है वो सामने मैंने महसूस किया और वो मैंने देखा भी उसका नजारा। और इससे ज्यादा मैं तब बोलता हूं जब मैं फ्लर्ट करता हूं और अब आई रियली फील लाइक टू सिंग। मिला चल ओके। आज सुभाष जी ने मेरे को 2-3 दिन पहले कहा, सुखी तुमको क्लासिकल क्या हाल है गौतम जी, क्लासिकल गाना है। तो मैंने कहा ठीक है, जब फोन रखा तो मैंने कहा क्या कहा, मैंने दोबारा फोन मिला, इन्होंने कहा कि तुमको क्लासिकल सॉर्ट ऑफ परफॉर्मेंस करनी है। तो मैंने सुभाष जी को बोला कि सुभाष जी, मैं गांव का एक वैसा नौजवान हूं जिससे हर तरह का काम लिया जाता है, कभी साड़ी भी पहना दो, कभी मदारी भी बना दो, तो इट्स ग्रेट अपॉर्चुनिटी, बट क्लासिकल इज नॉट अ जोक। ये हम इमेजिनेशन से इसके बारे में डिस्क्राइब कर सकते हैं, बट व्हेन वी हैव टू परफॉर्म वी हैव टू प्रैक्टिस अ लॉट, वी कैन नॉट इमेजिन एंड परफॉर्म, वी हैव टू प्रैक्टिस। एंड मेरी किस्मत है कि मैं पिछले 1.5 महीने से थोड़ा बहुत इसकी तरफ ज्यादा से ज्यादा अट्रैक्ट होते जा रहा हूँ, एंड उसी कंटिन्यूटी के दौरान ही एक अपॉर्चुनिटी मुझे आई एंड हियर आई एम टू सिंग। अगर मेरे से कुछ गलती होती है तो बच्चा तो नहीं, एट माई एज आप मुझे माफ कर सकते हैं, कंसीडर मी, बट
बट कोई मिस्टेक होती है तो वो इसलिए हो सकती है कि अगर मैं अभी अभी शुरू किया हूँ, बट कुछ अगर मिस्टेक हुई भी तो आपका उसमें भी आपका दिल जीत ही होगा। लाज रख ली कौन कब फोन करेगा क्या करेगा, हमने तो गा दिया, हम चल पड़े, रुक गए ना झुक गए। सुपर सुपर, गिव अ बिग हैंड। मैं जानता हूं कि जब भी इस तरह के फनकार सामने आते हैं और एक नए रूप के साथ, सुखविंदर को आपने शायद बिल्कुल नए रूप में देखा होगा, और कई स्टूडेंट्स ऐसे थे जो ये सोच रहे थे कि वो हमारा छैया छैया वाला सुखविंदर किधर है। लेकिन क्या है कि मैंने छैया छैया से बचने के लिए ही, क्योंकि वो तो आप हमेशा सुनते हैं इनके शोज में, और यहां जब भी कोई भी प्रोफेशनल्स हम आर्टिस्ट लाएंगे, हम उनका वो रूप दिखाएंगे जो आपको मार्केट में नहीं मिलता है। नेक्स्ट टाइम विद्या बालन जी भी आएंगे और एक आपको अपनी नई कला दिखाएंगे जो शायद आपने देखी भी ना हो। नेक्स्ट टाइम हम संजय गिल बंसाली साहब को बुलाएंगे और उनसे हम गाना सुनेंगे। संजय इज अ वेरी गुड कंपोजर, ही इज अ म्यूजिक कंपोजर हिमसेल्फ ऑल्सो, लेकिन ही इज अ ग्रेट सेंस। लेकिन आज वो मास्टर क्लास के लिए आए हैं, तो आज जरा मास्टर जी ही रहने दो और आज हमारे साथ हैं, वो अपने बहुत अच्छे एक्सपीरियंसेस आपको बताएंगे। बट वेन एवर वी विल इन्वाइट आर्टिस्ट, वी वॉन्ट दैट दे शुड कम विद देयर पर्सनल इंडिविजुअल आर्ट विच दे हैव नॉट एक्सप्रेस मेनी टाइम्स। फॉर्मल तरीके से जो इनॉग्रेशन है, उसके बाद थोड़ा सा ब्रेक होगा, ब्रेक के बाद आप चाय पानी लेंगे और उसके बाद संजय निरव बंसाली आपसे बातें करेंगे। थैंक यू वेरी मच, आई मस्ट अप्रिशिएट आपने जितना भी था मैंने